माशाल्लाह से देखिए बन के हमारे पंजे तैयार हो चुके हैं और अल्लाह ताला आपके खानों में जायका दे याक़ा दें बरक़ देंसल वीवार विवर आई ये आज हम आपके लिए लाए हैं ये मुर्गियों के पंजे की रेसिपी आज हम इनका जो यखनी बनाएंगे और आपको इसका तरीका बताएंगे सर्दियों के दिन है और सर्दियों में जो है ना ये पंजे के सूप वगैरह बहुत खाया जाता है इससे बहुत ज़्यादा गर्म होता है लोग बहुत पसंद करते हैं तो आज हम आपको एक घर में बनाना बताएंगे कि कैसे बनाया जाता है और इजी कितना इजी होता है कि आप ताकि घर में इसे बनाएं और बच्चों को भी दें और ख़ुद भी जो है ना इसका सूख नहीं है तो अभी बार हम बनाने लगे हैं ये तो अपनी रेसिपी शुरू करते हैं ये मैंने दो दर्जन पंजे लिए हैं ये मैं अपनी पतीली में डाल लूँगी ये देखें अब अब मैंने इसमें जो है दो से तीन प्याज़ लिए थे मैं वो प्याज़ ऐड करूंगी दो से तीन अदद जो मैंने टमाटर यहाँ पे लिए हैं और ये मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है दो चम्मच ये डालूँगी इसमें अब मैं इसमें यहाँ पे मिसाले डालने हैं ये भी पर मैंने यहाँ पे नमक डालूंगी सबसे पहले एक चम्मच मैंने यहाँ पे नमक डाल रही हूँ और दो चम्मच मैंने जो है यहाँ पे मिर्चों का लिया है आप चाहें तो ये कम भी इस्तेमाल कर सकते हैं कोई मसला नहीं है जितना आप तीखा खाना चाहें हल्का कम कर सकते हैं एक चम्मच मैंने यहाँ कुटा धनिया लिया है हाफ चम्मच में हल्दी ले रही हूं अब मैं इसमें यहाँ पे पानी डाल ये दो गिलास मैंने इसमें यहाँ पानी डाला है ये मैंने मसाले डाल लिए हैं हमें इसे बंद करके जो है ना इसे फ्लेम ऑन करके रख दूंगी फ्लेम मैंने जो है दरमियानी करनी है इसे 25 से 30 मिनट के लिए मैं इसे पकने दूंगी ताकि अच्छी तरह से गल जाए पंजों का जो है ना पानी खुश हो चुका है हमने इन्हें बॉइल कर लिया था और मैंने इसे जब खुले बर्तन में डाल लिया है क्योंकि मैंने इसकी भुनाई करनी है और अब मैं इसमें आयल डाल के इसकी भुनाई करूँगी एक कप में यहाँ पे जो आयल डाल रही हूँ अब इसकी भुनाई करूँगी ताकि मिसाला जो है घी छोड़ दे। आएसा आएसा आपने चम्मच को हिलाना ताकि जो चिकन के पंजे हैं हैं ये टूटे नहीं फ्लेम हमने मीडियम रखनी है ये देखें ये घी जो है छूट रहा है मिसाला जो है हमारा बन के तैयार हो रहा है जैसे अच्छी तरह से घी निकल आएगा फिर जो है हम इसमें पानी ऐड करेंगे आयल आलो हो गया है मिसाले से सही तरह से निकल आया है अब जो है मैं इसमें पानी ऐड करूँगी क्योंकि हम यखनी की तरह जो है अपना पंजों को बना रहे हैं तो पानी की मददार जो है मैं इसमें मुनासब रखूँगी दो से ढाई गिलास जो है मैं इसमें पानी डालूँगी अब जो है ना मैं इसे ढक दूंगी और मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए इसे पकने दूंगी यखनी जी ने जो है ना घी छोड़ दिया है और सही तरह से देखें पक के तैयार हो गई है ये देखें माशाल्लाह से यखनी हमारी तैयार हो चुकी है आप चाहें तो इस पानी कम डाल सकते हैं कोई मसला नहीं है अगर आप पीने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो पानी का इस्तेमाल ज़्यादा कर लें अगर आपने तनाव फरमानी है रोटी वगैरह के साथ तो आप पानी कम कर लें कोई मसला नहीं है काली मिर्च डाल रही हूँ मैं ऊपर थोड़ी सी गार्निश के लिए सबनेचर मिर्च थोड़ा हरा धनिया डालेंगे माशाल्लाह से देखिए बन के हमारे पंजे तैयार हो चुके हैं और अल्लाह ताला आपके खानों में जायका दे बरक़त दे तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें शेयर कर दें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और, और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ खुश रहिएगा अल्लाह हाफिज़